बताने वाला हूं जो डीएनए में बदलाव आसान बना दिया है। वैज्ञानिकों ने डीएनए में बदलाव करने की तकनीक इजाद कर ली है। इसे डीएनए पियर मशीन कहा जा रहा है, जो जीन में बीमारी संबंधित चीजें बदलने में कारगर रहेगी। इसे क्रिस्पर नाम दिया गया है, जो अब तक की सबसे इंटेलिजेंट और रेवोल्यूशनरी डिवाइस है। वैज्ञानिकों ने नेचर जर्नल में बताया कि क्रिस्पर की मदद से डीएनए में बदलाव करने की प्रक्रिया में बड़ी कामयाबी मिल चुकी है। इससे बीमारी से संबंधित सेल्स हटाई जा सकती है और संभव है कि मरीज की आयु बढ़ाने में ये कारगर होगा। इससे अतिरिक्त जो सेल्स ठीक नहीं है या कमजोर है या किसी वायरस से ग्रसित है, उन्हें भी इससे ठीक किया जा सकता है। इस आविष्कार की मुख्य भूमिका निभाने वाले हार्वर्ड के ही बायोकेमिस्ट डेविड लियू और पोस्ट डॉक्टोरल फेलो एलेक्सिस कोमर ने अपने कार्य का पेटेंट कराने के लिए आवेदन भी कर दिया है। ये वैज्ञानिक कैम्ब्रिज स्थित एडिथास मेडिसिन के संस्थापक है, जो जीनोम एडिटिंग का काम करती है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में ही बायोलॉजिस्ट जॉर्ज चर्च कहते हैं, ये लंबे समय तक चला ऐसा प्रयास था जिसमें कामयाबी की संभावनाएं बहुत कम थी। ये पुराने डिवाइस का नया संस्करण है जिसमें डीएनए को नुकसान की आशंका बहुत कम है। जॉर्ज कहते हैं कि मैं इस आविष्कार में प्रत्यक्ष रूप से शामिल नहीं था, लेकिन हमारी टीम ने वर्ष 2013 में इस कार्य करने की घोषणा की थी। वे दावे के साथ कहते हैं कि अगर क्रिस्पर को पूरी सफलता मिल गई तो नए होने वाले प्रयोग लैब की डिश में किए जाएंगे, न कि मनुष्य या पशु के पूरे शरीर पे। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें जरूर कमेंट करके बताइएगा और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर भी कीजिएगा।